Hey, it's me, Henry Restley. You know me, the CEO of company Restley. इस कंपनी की शुरुआत से ही हमारा एक एम था, रेस्ट लेना। तो हमने सोचा कि कुछ ऐसा बनाएं जिसको बनता देख लोग पूछे कि ये कैसे बनता है, और उसे वो खुद बनाएं, खाएं और रेस्ट लें, और हम आप सबका बनाएं। People think that I'm a genius, that I have a clear vision. लोग मुझसे अक्सर पूछते हैं कि मैगी नूडल्स बनाने के पीछे मेरा विजन क्या था। It's simple, दुनिया का काटना। Why? Why you ask? Easy, because it's 1982 and we don't have TikTok for amusement. मुझे लगता है गहरी और टिकाऊ सुंदरता है सादगी में, सफाई में, कमाई में और मेरी काम वाली बाई में। इसका टेस्ट डेवलप करने के लिए हमें हमारे एक्सपर्ट पैनल से ओपिनियन लेने पड़े थे, जिनका कि टाइम बहुत कीमती था क्योंकि हम सिर्फ ट्यूसडे को गांजा नहीं मारते थे। जब मैं मैगी बना रहा था तो मेरे दिमाग में ये आया कि मैं ऐसा क्या बनाऊं जो और किसी कंपनी ने ना बनाया हो, सिवाय टॉप रैमन, निसिन और यही कोई 100-200 और कंपनीज के। फिर मेरे दिमाग में जवाब आया, बुद्धू। सेम जोक ट्वाइस। मैगी सिर्फ खाना नहीं, मैगी इमोशन है, लवर्स का लव पोशन है, ज्यादा खा लो तो लूज मोशन है। आई नो द वैल्यू ऑफ माई प्रोडक्ट बिकॉज आई नो इंडियन बैचलर्स जो अपनी दाढ़ी हफ्ते में एक आधी बारी बनाए, वो साले खाना क्या बनाएंगे। क्योंकि मैगी इतना इजीली बन जाता है कि लोग इसको घर पर बनाना पसंद करेंगे। पहाड़ों पर तो डेफिनेटली कोई नहीं बनाएगा इसको, यूटिलिटी ही नहीं है। व्हाट? रेस्ले बिलीव्स इन सिंप्लिसिटी, इसलिए हमने मैगी नूडल्स में कोई भी सब्जी तरकारी नहीं डाली, एंड आई एम श्योर लोग इसकी सिंप्लिसिटी को अप्रिशिएट करेंगे। Wait a minute. क्या इला जादू? क्या रे तू 2020 से कॉल कर रहा है मेरे को? क्या यूट्यूबर्स इस पे बिस्किट डाल रहे हैं? पेप्सी में मैगी बना रहे हैं। और आज की इस वीडियो में हम लोग मैगी को बनाएंगे पानी से नहीं, पेप्सी से। जी हाँ, पेप्सी से। मैंगो मैगी। अपनी टॉयलेट सीट मैगी से साफ कर रहे हैं। Two hours later. छी गुप्ता, यू स्टिंक। हाँ तो कहाँ था मैं? Our aim at Restley was to create a product that is so fine and so difficult to copy कि हमारी कॉम्पिटिटर कंपनीज इसे कभी भी रेप्लिकेट ना कर पाए। तो ये गुप्ता, कल तू निप्पी नूडल्स खा रहा था ना? अच्छा। ओनर कौन है इसका? But a great product is a myth if food reviewers aren't there to review it. इसीलिए मैं अपने 2 अजीज मित्र 2020 से यहां पर खींच के लाया हूं। सबसे पहले आई हैव मिस्टर अरोड़ा, जो कि मेरे इस स्टेटमेंट को जस्टिफाई करेंगे। पुत्र, जान का डला है यार। हेलो जी, सत श्री अकाल जी। माई सेल्फ मिस्टर अरोड़ा, आई एम राजू का बाप फ्रॉम 2020 जी। यहाँ पे जी खुद की खुशी से लाया गया है, खुद खुशी करने नहीं लाया गया। और ये जो हमारे प्रोड्यूसर हैं, ये तो जितने शक्ल से शरीफ लगते हैं उतने हैप्पी हैं जी, हैप्पी। और कोई वर्ड तो नहीं आ रहा जी दिमाग में जी। रेस्ले पाजी ने कहा है मेनू के रिव्यू करना है मैगी दा के। मैगी इज ग्रेट जी, मैगी इज ग्रेट। इट ब्रिंग्स माई माउथ में पानी, मैं बुढ़ापे में जवानी। मैगी से अच्छे नूडले आज तक नहीं बने जी मेरे हिसाब से तो, पर मेरा फेवरेट तो टॉप रामायण है। Well, you heard the man. Maggi isn't just the best, it's the pinnacle.
Just to prove myself right, I have another critically well-known food reviewer, जिनकी आंखें चील से तेज हैं और सूंघने की ताकत भालू से. Please welcome Mrs. Arora, AKA होने वाली मम्मी. हाय दी पुत्र, ਤੁਸੀਂ ਇੰਜ ਕਿਉਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ? दाढ़ी मुझे और पुत्र लॉकडाउन करके ने लॉकडाउन से पहले प्रयागराज की सबसे सोहनी कुड़ी होती थी मैं. आंटी जी, वी आर इन यूरोप फॉर दिस वीडियो. थोड़ा एक्सेंट लाइए. व्हाट इज दिस लो स्टैंडर्ड प्रयागराज? अच्छा, सॉरी, आई मेंट प्राग की सबसे सुंदर चिक थी मैं. एंड व्हेन आई आस्क्ड मिसेस अरोड़ा टू रिव्यू इट, शी हैड ओनली वन थिंग टू से. आय हाय, ਐ ਕੀ गंद कबाड़ा मैदा खाते रहते हो तुसी, पुत्र टट्टियां लग जानी है ਤੁਹਾਨੂੰ. ओ गुप्ता, ये वाला नहीं, अगले वाला चला. I love Maggie. It tastes like Asia on a plate. Mr. Producer Gupta, can we take a quick pause? I need to go to the... See, I told you. Even the adults agree, even the kids agree. Maggi noodles is the best noodle in a packet you can find out there. It's not just a noodle in a packet, but a packet of happiness. That was our aim at Wrestle. And how could we end this video without cracking a really good Maggi noodles joke? Are you ready to hear it? Patanjali Atta noodles is better than Maggi noodles. Hit subscribe if you disagree. Hit like if you disagree. And comment if you disagree. I'll see you guys next time when we are out with another revolutionary product. This is me, Henry Wrestle, the CEO of company Wrestle, signing off. चाय ले आ यार.